दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा मोबाइल साउंड प्रॉब्लम को कैसे सही कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, आपके मोबाइल का जो स्पीकर होता है उसमें बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आ रहा है, आवाज़ तो आ रहा है लेकिन सही से आवाज़ वर्क नहीं कर रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको कुछ सेटिंग आपको बताऊंगा। तो आपको सभी सेटिंग को अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। आपका किसी वजह से आपका जो मोबाइल में है वो आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तो आप सभी सेटिंग को करेंगे तो आपका जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम 100% ठीक हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसके लिए सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। इस तरीके से आप स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा DNT डू नॉट डिस्टर्ब। दोस्तों अगर आपका यह सेटिंग ऑन होगा तो आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है। इससे भी दोस्तों प्रॉब्लम होता है कि हमारे मोबाइल में आवाज़ नहीं आता है, अगर किसी का भी कॉल आएगा तो आवाज़ नहीं आएगा, तो आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है। उसके बाद आपको एक और सेटिंग यहाँ पर आपको करना है नोटिफिकेशन पैनल में। यहाँ पर दोस्तों आपको यह देख लेना है कि आपका जो मोबाइल है वो साइलेंट तो नहीं है। अगर साइलेंट होगा तो आपको इसे बंद कर देना है, इस सेटिंग को आपको भी बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, आपको सिंपल से अपने फ़ोन की सेटिंग में आ जाना है। आपको फ़ोन का सेटिंग ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका सेटिंग का साउंड एंड वाइब्रेशन वाला सेटिंग यहाँ पर ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको काफ़ी सारा ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर आपको साउंड कंट्रोल यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल्स रिमाइंडर नोटिफिकेशन। तो आपको इस सेटिंग को यहाँ पर आपको साउंड वाला पेज यहाँ पर आपको मिलेगा, तो आपको इसे फुल कर देना है। इस तरीके से आप फुल कर दीजिएगा। फुल करने के बाद आपको नीचे वाला भी साउंड यहाँ पर आपको फुल कर देना है। उसके बाद इसके नीचे वाला भी साउंड आपको फुल कर देना है, म्यूजिक गेम्स मीडिया, आपको भी इसे भी फुल कर देना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑल्सो वाइब्रेट फॉर कॉल्स। अगर आपका यह सेटिंग ऑन है तो आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है। उसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा वाइब्रेट इन साइलेंट मोड, आपको इस सेटिंग को ऑफ कर देना है। सेटिंग को ऑफ करने के बाद अब दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करना है और लॉन्ग प्रेस करने के बाद आपको अपने फ़ोन को रिबूट या रीस्टार्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे आपके मोबाइल में जो साउंड प्रॉब्लम आ रहा है वो साउंड प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, साउंड प्रॉब्लम सही हो जाएगा। अगर दोस्तों इससे भी आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रहा है, आपके मोबाइल में बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आ रहा है, प्रॉब्लम है वो आपका सोल्व नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है, आपके आसपास में कोई भी रिपेयरिंग सेंटर होगा या दोस्तों कोई भी सर्विस सेंटर होगा, तो वहाँ पर अपना फ़ोन ले जाइए और अब उसको आप अपना प्रॉब्लम बताइए कि मेरे फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड प्रॉब्लम है, तो आपके प्रॉब्लम को सोल्व कर देगा और आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, सही कर सकते हैं, आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।